अच्छा जी, तो हम शुरू कर रहे हैं अयूबिया से पाइपलाइन ट्रैक डोंगा गली की तरफ। और बारिश भी हुई है, फिसलन बहुत ज़्यादा है, एहतियात एहतियात से चलेंगे। और मौसम बहुत ही खूबसूरत मौसम है, बड़ा ही ज़बरदस्त मौसम है। आपके साथ शेयर कर रहे हैं यहाँ के खूबसूरत खूबसूरत नज़ारे। तो आप लोग दिल थाम के बैठिए और एंजॉय कीजिए। अच्छा जी, ये है हमारा ग्रुप। हम जिस ग्रुप में आए हैं, ये भाई लोग हैं सारे। हाँ, बारिश फिर से शुरू हो गई है। कैमरे में शायद आपको नज़र ना आए, हल्की हल्की बारिश है। अच्छा, आप जैसे अयूबिया से आते हैं, ये है अयूबिया बाज़ार की तरफ से ट्रैक। ये सामने जी, ये है पाइपलाइन ट्रैक। और ये जी इस तरफ जाता है हिस्टोरिक मोटो टनल। अच्छा, तो यहाँ पे हम जी ले रहे हैं टिकट। पर है जो है वो 20 रुपये टिकट है यहाँ का, पाइपलाइन ट्रैक का। आप जी भीड़ देख सकते हैं आप। अच्छा जी, तो ये टिकट लेने के बाद हमने शुरू कर दी है पाइपलाइन ट्रैक। अच्छा, टिकट काउंटर पर जो है वो बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, हमें टाइम लगा। ये जी टिकट यहाँ का। अच्छा, क्या कि हालत देख कर आपको अंदाजा हो रहा होगा कि यहाँ पर कितनी बारिश हुई है। ये आगे एक स्पॉट आ रहा है, ये मैं आपको दिखाऊं। ये जगह जगह पर होते हैं बैठने के लिए, बेंचेस होते हैं। और इस टाइप जो है ये बने होते हैं, जहाँ पर आप बैठ सकते हैं और रिफ्रेशमेंट कर सकते हैं। अच्छा, बारिश जो है वो बहुत ही ज़्यादा हुई है।